आज साथियों सुबह सुबह दीदी कुर्सी पर बैठकर मोबाइल चला रही थी। तभी बुआ की लड़की ने आकर कुर्सी में डंडा फंसा दिया। यह सब देखकर दीदी नाराज हो जाती है। फिर बुआ की लड़की बोलती है, अरे पूजा दीदी, तुम आराम से बैठकर मोबाइल चला रही हो। आज दोपहर तुम्हारे लड़के वाले तुम्हें देखने के लिए आ रहे हैं और तुम मेरे साथ काम में हाथ बटाओ, इसलिए कि अपने घर पर सोफा वाली कुर्सी नहीं है जो कि आए हुए मेहमानों को उसी पर बैठ सकें। और लड़कों वालों ने ऐसी कुर्सी अपने घर पर देख ली तो अपने बारे में क्या सोचेंगे। इसलिए मैं इस प्राणी कुर्सी से सफा वाली कुर्सी बनाने के लिए पूरी तरह से मेहनत करती हूँ। अब साथियों, बुआ की लड़की की सोफा वाली कुर्सी कंप्लीट होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, मैं तुझे सराफ देती हूँ कि कल तेरी माँ मर जाएगी। तू अपनी माँ को बचाना चाहता है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय माँ काली लिख दे। साथियों, हुआ कि लड़की ने कितनी सुंदर सोफा वाली कुर्सी बना दी।